को इस गली में से किसी की रोने की आवाज आ रही थी। जब उजाला करके देखा गया तो उनको कितन दिखाई देती है जो ऊपर की छत से नीचे गिर गई थी। जब ये लोग उसकी माँ पास छोड़ देते हैं तो पता चलता है कि उसकी माँ के गले में एक छोटी सी लोहे की रिंग फंसी हुई थी और उसे खाना खाने में बहुत परेशानी हो रही थी। इसलिए ये भले लोग पिंजरे में खाना रखकर इस कैद को पकड़ते हैं। लेकिन जब ये उसके बच्चे को पकड़ते हैं तो ये कैद उसकी आवाज़ सुनकर झपटने लगती है, जिसकी वजह से उसके गले में से वो रिंग बाहर निकल जाती है। आज ये मदर कैद और इसके बच्चे से भले लोगों के पास सुरक्षित है।